नमस्कार दोस्तों, अनिरुद्ध गोयत के साथ किसान डेयरी फार्मिंग में मैं आप सभी भाइयों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो जो भाई हमारे साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन दबाएं ताकि जो भी हम अगली न्यू वीडियो डालें आप तक ज़रूर पहुंचे। आज की विजिट हमारी जींद में ही है, तो एक बार भाई साहब अपना शुभ नाम बताइए। सुमेर सिंह है भाई। सुमेर सिंह। सुमेर सिंह। ठीक, सुमेर सिंह है। तो आप एक बार अपना पूरा एड्रेस बताइए। सुमेर सिंह वैसे मेरा गांव निकाना भाई साहब, यहाँ से यहाँ तीन दिया ठीक ठीक। एम्प्लॉयज कॉलोनी में कोर्टो के बिल्कुल बैक साइड में। अच्छा, बैक साइड में, कोर्टो के बैक साइड में एम्प्लॉयज कॉलोनी। एम्प्लॉयज कॉलोनी में अपना डेयरी फार्म किया हुआ है भाई ने। तो कितने साल से भाई साहब आपने यहाँ पे ये डेयरी फार्म स्टार्ट किया है? भाई हमने यहाँ तो किया 3 साल से। ठीक। और अपना गांव में काफ़ी अच्छा अच्छा अच्छा। पशु रखने का ठीक काम। ठीक तो शुरू से इस लाइन में है। ठीक, शुरू से ही पशुओं के लिए काफ़ी प्रेम है। मतलब एक ठीक ठीक, तो काफ़ी अच्छी जानकारी दी भाई। तो हम भाई के डिटेल से जो इन पशुओं के बारे में हम पूछें उससे पहले मैं सभी भाइयों का धन्यवाद करता हूं जो भाई हमारी वीडियो को अपना कीमती समय निकाल कर देखते हैं। तो एक भाई के पास ये वाली भैंस है जो जोटी है, तो थोड़े आगे आओ भाई साहब, आप उस साइड आ जाओ। तो भाई कौन से ब्यात की है ये? खुराक की बैग है। अच्छा, फर्स्ट टाइम भी आई है। फर्स्ट टाइम बैग है और सेकंड टाइम है। अभी 3 महीने की गैप बना। अच्छा, 3 महीने की गैप बना है ये। 9 महीने ब्याई होगी। 9 महीने की ब्याई हो गई। ये थोड़ा बीच में एक रिपीट हो गई। अच्छा अच्छा अच्छा। कारण से। हाँ जी। हाँ। तो इसने कितना दूध दिया था भाई ब्यात पे? भाई तो 20 किलो 400 ग्राम में पहुंच गई थी ये। अच्छा अच्छा। तो इसका बच्चा बाहर बन रहा था, हाँ। मिट्टी खा गया ज़्यादा, संभाल लेट पाए। ठीक ठीक। वो मिट्टी खा के उसका दिक्कत हो गई और मर गया। अच्छा अच्छा। इसकी तो मिल्किंग की तैयारी। अच्छा, मिल्किंग की तैयारी थी। तो फिर ये बच्चा आने के कारण कई दिन में सेट आई तो 20-400 से घट के। हाँ जी। फिर इसने 18 किलो दूध 6-7 मंथ तक दिया, लंबा। ठीक ठीक ठीक। और अब भी इसमें 15 किलो ठंडा तैयार है। अच्छा, 15 किलो ठंडा तैयार है। तो कितने महीने की इसकी ये ब्याई हो चुकी है? अभी 9.5 महीने की ब्याई हो चुकी है। तो 9.5 महीने की ब्याई हो चुकी है और फर्स्ट टाइम ही है। और 15 किलो दूध। हाँ हाँ, 15 किलो ठंडा तैयार बता रहे हैं भाई साहब। तो फर्स्ट ब्यात में इतना मिल्क मायने रखता है। तो हम इसका आर्डर भी दिखाएंगे आपको, काफ़ी अच्छा आर्डर है। अभी तो ये लगा का टाइम आया है, दूध के टाइम तो इसका बिल्कुल वो हाँ हाँ ठीक। तो मैं अपने व्यूवर्स को बताना चाहूँगा कि ये वीडियो हम 9 बजे के करीब शूट कर रहे हैं, तो उसके बावजूद भी जो आर्डर की क्वालिटी है जोटी की काफ़ी अच्छी है। जो थनों का गैप है काफ़ी लाजवाब और बिल्कुल मुट्ठी के थन हैं। और सुबह कितने बजे इसकी चुवाई करते हो भाई साहब? भाई साहब 5:30 बजे सुबह, 5:30 बजे शाम को। ठीक ठीक। कस्टमर हमारे परमानेंट बने हुए। अच्छा, आप दूध का काम करते हो? दूध के काम करते हैं। तो ठीक ठीक, बहुत अच्छी। तो 5:30 बजे शाम को, तो 5:30 बजे लग तो अच्छा आर्डर बना लेगी ये। हाँ बिल्कुल ठीक। तो हम इसके जो सींग हैं वो भी दिखाने की कोशिश करेंगे। तो सेल के लिए है या भाई आप रखोगे इसको? इसका कोई मोल नहीं। ठीक ठीक हाँ ठीक ना तक किया है और ना करेंगे भगवान ने चाहा तो। ठीक ठीक। तो एक भाई के पास ये भी फर्स्ट टाइम होती है। अच्छा, फर्स्ट टाइम है। हाँ फर्स्ट टाइम है। ठीक। इसने 14 किलो दिया है ब्यात पे। रात में। हाँ जी। अभी इसमें 11 किलो दूध है, 1 मंथ की लगभग गैप है। अच्छा, 1 मंथ की गैप बन है। 4-5 महीने की डाइट भी हो जाएगी। अच्छा अच्छा। तो सर आपने कौन से सीमन से इसे क्या बिन करवाया है? ये सरकारी उससे कराया है। अच्छा, सरकारी सीमन से। तो मेरे को पता नहीं, मतलब नाम तो मैं जो ज़्यादा सिलेक्टेड हो ना। हाँ हाँ उसी का वो है। ठीक। हाँ। तो और इसको युवराज से कराया अपना। अच्छा, जो ये जोटी है इसको युवराज से करवाया आपने? करवाया। तो ऑर्डर भी काफ़ी अच्छा है जोटी का, इसका भी। जो थनों का गैप है ठीक है। तो एक जोटी भाई के पास ही है। ये कौन से ब्यात की है भाई? ये भी फर्स्ट टाइम होती है भाई। फर्स्ट टाइम? 4 दांत है बिल्कुल। अच्छा, 4 दांत है। हाँ ठीक। तो कितने दिन की ब्याई है ये? ये होगी 5 महीने की ब्याई। इसमें भी 11-12 किलो दूध लगभग 4 है।
अच्छा अभी। 5 महीने की ब्याई है। और इसके नीचे क्या है? इसके नीचे है फीमेल काफ है। अच्छा फीमेल काफ है। हाँ। ठीक। तो ब्याज पे कितना दूध दिया है बताया आपने? इसने 15 किलो दिया अभी। अच्छा 15 किलो दिया। हाँ हाँ। ठीक। और कितने इसकी जो प्रेग्नेंट है ये प्रेगनेंट हुई है अभी अपने 4 तारीख को। 4 तारीख को। इसको भी सीमन करवा? नहीं, इसको मेरे पास एक बुल था मेरा घर का। हाँ हाँ। बहुत बढ़िया। ठीक। जो मैंने अभी यहाँ 75,000 का सेल किया है। ठीक ठीक। तो सबसे प्रेगनेंट करवाई। ठीक ठीक। अभी अच्छी जानकारी दी है भाई ने। तो हम भाई से कुछ हमारे पास जो मैसेज आते हैं, जो युवा पशुपालक अपना डेयरी फार्म स्टार्ट करना चाहते हैं, उसके बारे में भी हमें डिटेल से पूछेंगे भाई से। तो एक बार हम पहले भाई के पशु दिखा दें आपको। थोड़ा घुमाइए भाई इसने। और काफ़ी अच्छे पशु भाई ने अपने डेयरी फार्म पे तैयार किए हैं। एक भाई के पास ये है भैंस, तीसरे की। ठीक। तो इसका क्या कुछ रिकॉर्ड है भाई? इसका रिकॉर्ड इसका पिछले बयान दिया था ना 20 किलो। हाँ हाँ जी। सेकंड टाइम में। ठीक। अब की बारी है थर्ड टाइम में है। 23 दिन की ब्याई हुई है। ठीक ठीक। 23 दिन की ब्याई है। हाँ, अभी 22 किलो दूध इसके तैयार है और पिच पे इसको लाया ही नहीं था। अच्छा अच्छा। ठीक हाँ। ठीक। अभी इसकी मिल्किंग हो रही है। हमने अप्लाई कर रखा है इसमें अपना एनिमल असेंट हाँ हाँ हाँ। के लिए। ठीक तो ये अभी पिच पे लाया ही नहीं थी इसको। ठीक नॉर्मल अभी नॉर्मल डाइट चल रही है। ठीक। तो इसके नीचे इसके नीचे फीमेल का। अच्छा फीमेल काफ है। तो कौन से वाली है? फीमेल का भी अच्छी है। ठीक। तो ये अपने सुल्तानपुर जो होता है था पहलवान के पास। हाँ जी हाँ जी। उसकी ये काफ है। ठीक। तो 23 दिन की 23 कटड़ी दिन है की काफ है। और काफ़ी अच्छी है। हाइट और लेंथ ठीक है कटड़ी की। ठीक। तो सुल्तानपुर वाले जोटे की है। हाँ हाँ हाँ। ठीक। पहलवान के पास होता था। उसने 8.25 लाख इतने का सेल किया। अच्छा अच्छा अच्छा। ठीक उसकी काफ है। ठीक। तो भाई साहब एक बार इसको खोल के दिखाइयो। तो हम इसे खोल के दिखा रहे हैं। ले जा भैया आगे ले जा। रोक ले भाई रोक ले। एक बार थोड़ा चलाइए आगे ने। जो ऑर्डर की क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है भैंस की। और इस टाइम 9 9:30 के करीब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं। तो 5:30 बजे लगा अच्छा ऑर्डर बना लेगी। और काफ़ी चौड़ा पुट्ठा है। पेट पुट्ठा काफ़ी शानदार है भैंस का। एक भाई के पास ये है। तो इसके बारे में बताओ भाई। ये खुराक की जोटी है बिल्कुल। हाँ जी। इसकी माँ के नीचे लगभग 24-25 लीटर दूध था। अच्छा इसकी माँ के नीचे 24 लीटर। 24 लीटर हाँ दूध था। ठीक। और ये अब इसको ब्याई को 3 दिन हो गए हैं। हाँ हाँ। खींच से खाली है। इससे खाली की थी ये कल। ठीक। और आज सुबह इसने 5.5 किलो दूध निकाला। एक टाइम का। एक टाइम का। ठीक ठीक। खींच से खाली आज की है। आज की है खीसे खाली। ठीक। हम इसका ऑर्डर दिखाएंगे आपको। जो इसका ऑर्डर है बहुत ही अच्छा ऑर्डर है। जोटी ने काफ़ी अच्छा ऑर्डर बनाया है। और तो और मेरी मतलब ये है मानना हाँ। 18 से प्लस दूध देगी। ठीक ठीक। भाई कम से कम। भाई का कहना है कि जो ये जोटी है, जो इसकी माँ का रिकॉर्ड है 24 किलो दूध भाई ने बताया है। तो 18 प्लस जाएगी जोटी। तो जो ऑर्डर की इसमें 11 किलो दूध पक्का है। ठीक। खींच से खाली हुई है। हाँ। तो 1 महीने तक जो खुराकी जो जोटी होती हैं लगभग 1 महीने तक दूध से चलती हैं, दूध को बढ़ाती हैं। तो हम इसका ऑर्डर दिखाएंगे आपको। ऑर्डर काफ़ी अच्छा है। और यो भाई साहब थोड़ा मैंने ठीक। तो सेल करनी है भाई आपने ये? हाँ, तो ये मतलब अच्छा हाँ, हाँ। के लिए अच्छा बाहर सेल भी कर देंगे। ठीक। तो भाई जो का हमारे पास अभी 2 रोटी और बहने वाली अच्छा है अच्छी। ठीक। तो भाई के पास है 2 जोटी और भी आने वाली हैं। वो तो आपके गांव वाले डेयरी फार्म में होगी। हाँ, 2 जगह है। हाँ, हम यहाँ से जैसे दूध से हाँ। वो होती है हम गाँव में भेज देते अच्छा हैं। दूध से हटने के बाद गांव में भेज देते हैं भाई। ठीक। तो इसका क्या कुछ प्राइस मांगा भाई आपने? इसके भाई 1,30,000
1,30,000 रुपये। 1,30,000 रुपये, ठीक। 18 किलो की हमारी गारंटी है, यहाँ आप तुलवा के देंगे। ठीक ठीक, बिल्कुल। काफ़ी बहुत अच्छी 10 दिन के जानकारी अंदर दी ही है। तुलवा के देंगे, ठीक। ज़्यादा टाइम में नहीं। अगर भाई कोई आपके पास कोई भैंस इसको झोटी को लेने आए तो आप उसका दूध 18 किलो तैयार करके तैयार दोगे, करके देंगे अभी। चाहे बंदा वो एक टाइम लो या दो टाइम? या 3 टाइम, कितनी बार ही देखो। ठीक ठीक। और अगर कल कोई बंदा कल ही आता है, हाँ, हाँ। तो इसका कल 13-14 किलो दूध तैयार मिलेगा। ठीक ठीक, 13-14 किलो दूध तैयार और मिलेगा। बिल्कुल पोषदार ऐसी हैं, हाँ। मिलने ही मिलेंगे, मतलब ठीक ठीक भैंस की। ठीक, तो हम इसको बस एक इसमें इसका साइज मीडियम है, हाँ, हाँ, हाँ। हो जाएगी जब हो जाएगी। हाँ हाँ अच्छी हो जाएगी। तो काफ़ी अच्छी रोटी है। अगर कोई भाई इसे ख़रीदना चाहता है तो हम भाई का कॉन्टैक्ट नंबर भी देंगे। तो एक बार भाई से चला के दिखाइयो। जो ऑर्डर की क्वालिटी है रोटी की काफ़ी अच्छी है। 9:30-10 बजे का टाइम है और उसके बावजूद भी अच्छा ऑर्डर दिख रहा है। तो 5:30 बजे भाई इसकी मिल्किंग करते हैं, जो तुआई करते हैं, तो उस टाइम तो अच्छा ऑर्डर बना लेगी। ठीक, थन भी दिखाएंगे, बिल्कुल अलग अलग थन हैं। ठीक है भाई। एक भाई के पास ये देसी गाय भी रखी है भाई ने, तो इसके बारे में बताएं भाई हमें डिटेल से। ये मतलब 100% प्योर तो देसी हम इसको नहीं कह सकते, 90% देसी है ये। ठीक ठीक। 10% हाँ क्रॉस है। हाँ हाँ हाँ। और मतलब इसका लगभग पिक टाइम पे 16-17 किलो नॉर्मल चराई में दूध है। अच्छा, नॉर्मल चराई में इसने दूध दिया है। दिया है। ठीक। तो हाँ। कौन से ब्यात की ब्याई है भाई ये? तीसरा ब्यात पे आई है अपने। अच्छा, तो पहले ब्यात लिया था मैं, अब तीसरे ब्यात पे आई है। अच्छा, तीसरे ब्यात ब्याई अब है। चौथे पे आएगी। ठीक। इसके नीचे क्या है भाई? जो बछिया है इसके हाँ। नीचे। ठीक। तो कितने महीने की ब्याई है ये? ये होगी 6 महीने की ब्याई, 5 महीने की प्रेग्नेंट अच्छा, है। 5 महीने की प्रेग्नेंट है। अभी भी 10 किलो दूध इसमें तैयार ठीक है। ठीक ठीक। मतलब मेन बात ये है शराफत है इसकी। हाँ हाँ हाँ, बच्चा कैसे हाँ। कैसे पकड़ी जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। बिल्कुल शांत सभा की है। और शांत सभा की है ना, हाँ। ये मारती है ना, ठीक, कि ठीक, वो करती है। ठीक। बिल्कुल कहाँ है, हाँ, हाँ। बच्चे खेल जाओ नीचे, ठीक। इसका कोई दिक्कत नहीं है। ठीक। तो ये बछिया है इसकी। ठीक। एक भाई के ये वाली जो कौन सी नस्ल की है भाई बताइए आपने? प्योर गिर नस्ल की है। प्योर गिर की। हाँ, स्पेशल खुद जाके, और मेरा मित्र है वहाँ गुजरात में, जूनागढ़ के पास दोहराजी। ठीक ठीक ठीक। वहाँ से लाए थे इसको। ठीक। तो उसके पास से कितने महीने की प्रेग्नेंट है अभी ये? ये लगभग लगा लो 7 महीने की प्रेग्नेंट है। हाँ। इसके 2 महीने बयाने के रहे। तो इसकी उम्र क्या कुछ है भाई? इसकी उम्र है, अभी खीरी है ये। अच्छा अच्छा, खीरी। 7 महीने की है। ठीक ठीक हाँ। ठीक। तो हम इसको थोड़ा घुमा के दिखाएंगे। और ये तो मतलब अपना एक किस्म का सोना मानो इंडिया का। ठीक ठीक हाँ। ठीक। और बिल्कुल शांत स्वभाव की है। हाँ जी। कोई इसमें वो नहीं चिड़चिड़ापन। हाँ, हाँ। इंग्लिश जैसे वो करो। ठीक। खानों में और जैसे कोई हाँ, हाँ। नहीं है इसकी। काफ़ी अच्छी जानकारी दे रहे हैं भाई साहब। तो थोड़ा हम इसको घुमा के दिखाएंगे थोड़ा। लिया भाई। तो भाई साहब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप ने जो ये डेयरी फार्म स्टार्ट किया है, तो इसके बारे में आप हमें डिटेल से बताएं। हमारे पास कुछ भाइयों के फ़ोन आते